यहाँ सीमेंट या जेल फोम रखा गया है। अब हम कान के पिछले हिस्से को, बाहरी हिस्से को देखेंगे। हम देख पा रहे हैं यह पूर्णतः कट टाँका रहित है, टोटल इंटरनल अप्रोच। और अब हम माता प्रसाद जी से मिलना चाहेंगे। माता प्रसाद जी कैसे हैं? ठीक है सर। ठीक है। आपका ये ऑपरेशन संपन्न हो गया। ऑपरेशन में कोई दर्द तकलीफ तो नहीं रही? नहीं। अब ऑपरेशन के बाद आपको कैसा सुनाई दे रहा है? सही सुनाई दे रहा है। सही सुनाई दे रहा है, स्पष्ट, साफ, तेज? हाँ। अच्छा, अब कैसा महसूस कर रहे हैं आप? हाउ डू यू फील? अब कैसा लग रहा है आपको? सही लग रहा है। सही लग रहा है, ठीक है। आपका ये मिशन पूरा हुआ। अब ड्रेसिंग करके आपको वार्ड में शिफ्ट करेंगे। ओके ओके।